एक घने और खूबसूरत जंगल में बहुत से जानवर मिलजुल कर रहते थे। सुबह होते ही परिंदों की आवाजें गूंजते, नदी का पानी बहता और हर तरफ जिंदगी महसूस होती थी। ये जंगल जानवरों का घर था और सब यहाँ खुद को महफूज समझते थे। इसी जंगल में एक नन्हा सा हिरन रहता था जिसका नाम चन्नो था। चन्नो अपनी माँ के साथ रहता था। वो बहुत मासूम था और सारा दिन खेलता रहता था। कभी तितलियों के पीछे दौड़ता, कभी नदी के किनारे पानी में अपना अक्स देखता। इसकी माँ हर वक्त इसका ख्याल रखती थी और उसे कभी खुद से दौड़ नहीं जाने देती थी। चन्नो की माँ अक्सर प्यार से कहती, बेटा ये जंगल हमारा घर है, मगर यहाँ खतरे भी हैं, इसलिए हमेशा मेरे पास रहना। चन्नो मुस्कुराकर सर हिला देता, क्योंकि उसके लिए उसकी माँ ही सब कुछ थी। एक दिन अचानक जंगल का माहौल बदल गया। परिंदे चुप हो गए, हवा में अजीब सी बू फैल गई और दौर से शोर सुनाई देने लगा। कुछ ही देर में इंसान जंगल में दाखिल हो गए। उनके हाथों में मशीनें थीं और आग भी लगने लगी। दरख्त जलने लगे, धुआं फैल गया और जानवर खौफ से इधर उधर भागने लगे। चन्नो डर कर अपनी माँ के पास भागा। हर तरफ आग और धुआं था। इसकी माँ ने फौरन चन्नो को एक झाड़ी के पीछे छिपा दिया। धुआं इतना ज्यादा था कि सांस लेना मुश्किल हो गया था। माँ ने कमजोर आवाज में कहा, बेटा यही रहना, बाहर मत आना, बस जिंदा रहना। चन्नो कुछ बोल न सका। उसकी आंखों के सामने उसकी माँ आहिस्ता आहिस्ता खामोश हो गई। चन्नो उसे देखता रह गया मगर कुछ कर न सका। जब आग बुझ गई तो जंगल पहचाना नहीं जा रहा था। हर तरफ जले हुए दरख्त थे, नदी का पानी सूख चुका था और बहुत से जानवर मर चुके थे। जंगल में एक अजीब सी खामोशी थी, जैसे सब कुछ खत्म हो गया हो। चन्नो अब अकेला था। न उसके पास माँ थी, न दोस्त, न कोई घर। वो दिन भर जंगल में भटकता रहता और रात को उसी जगह आकर बैठ जाता जहां उसकी माँ उसे प्यार से लोरी सुनाया करती थी। खामोश रातों में वो अपनी माँ को याद करता और उसकी आंखों से आंसू बहते रहते। एक दिन चन्नू ने नदी के किनारे एक बूढ़े हाथी को रोते देखा। हाथी की आंखों में बहुत दुख था। उसने चन्नू से कहा, बेटा इंसानों ने हमसे हमारा घर छीन लिया है। थोड़ी दूर एक बंदर अपने बच्चों को ढूंढ रहा था। एक चिड़िया अपने टूटे हुए घोंसले को देखकर खामोश बैठी थी। पूरा जंगल दुख में डूबा हुआ था, मगर इंसानों को ये आवाजें सुनाई नहीं देती थीं। वक्त गुजरता गया और चन्नो बड़ा हो गया, लेकिन उसकी आंखों में वही उदासी बाकी रही। वो हर नए जानवर को यही बात कहता, ये जंगल हमारा है लेकिन उसे बचाने वाला कोई नहीं। ये कहानी सिर्फ चन्नो की नहीं है, ये हर उस